मैं तो रास्ते से जा रही थी। Oh, no! गोबर, अभी दादी को बुला के लाती हूँ। दादी। हाँ बेटा। काऊ ने हमारे घर के आगे गोबर कर दिया। चलो बेटा उठाते हैं। अनाया आप उठा दो ना। ठीक है चलो दादी। छी, मैं नहीं उठाऊंगी। अच्छा अनाया मैं उठाती हूँ। अरे दादी आपने तो बहुत अच्छे से उठा दिया। ये ले अनाया उठ गया सारा। मेरी प्यारी दादी के लिए एक लाइक तो बनता है ना।